नमस्कार, मेरा नाम हितकर मिंगलानी है। मेरे को बचपन से ही नाक में काफ़ी इरिटेशन होती थी और कई बार स्नीज़िंग होती थी और कोल्ड की भी प्रॉब्लम रहती थी। मॉर्निंग में उठते ही नाक ब्लॉक रहना और स्नीज़िंग होना बहुत प्रॉब्लम थी। पर जब मेरे योगा सेंटर सर ने जल नीति करवाई तो 1 महीने के अंदर अंदर मुझे काफ़ी फ़र्क पड़ा। मैं हफ्ते में ये 2 बार करता हूँ और अब मेरी काफ़ी अच्छी भी होने लगी है।